Welcome on the channel The Crack Pack. Up ahead we have Dr. Pankaj Choudhary. इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कमर दर्द, गर्दन दर्द, साइटिका और पूरी बॉडी का एडजस्टमेंट जो कि परफॉर्म किया गया है बहुत ही ट्रेंड डॉक्टर के द्वारा। इस तकनीक से पुराने दर्द का इलाज किया जा सकता है जो कि बहुत ही इफेक्टिव है। Okay, this one is shifted. Disc is shifted this right side. Breathe in. Breathe out. Okay. Breathe out. Breathe out. Breathe out. Breathe out. First time, right? It's first time experience. Yeah. Good. Left is shortened compared to right. Little bit. Making it align. They are equal now. Okay. Breathe in. Breathe out. Okay. Okay. Put this on my shoulder. Relax. Breathe in. Breathe out. Close, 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 close. दोनों को एक साथ close. Open, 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 open again. Open, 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 open both of them. Open. Bring them close, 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 close. Okay. Done. Breathe in. Breathe out. Okay. Done. Breathe in. Breathe out. Trust. Breathe in. Breathe out. Hop. Breathe out. Breathe out. Okay. Now the sound will come from here. Breathe in. Breathe out. Okay. Turn that side. Breathe out. Okay. Done? Done. बस हो गया और नहीं चाहिए करता। This side this is tight समझ में बेटा because ये पूरा डिस्क पे पीछे नीचे हिट करता है। Okay. Yes. Breathe in. Breathe out. Okay. Breathe in. Breathe out. Okay. Keep here. Lock. Breathe in. Breathe out. Okay. Take this hand. Breathe in. Breathe out. Okay. Okay. Now, okay. Put your hand in. Just here. Come back, come back, come back, come back. Okay. Breathe in. Breathe out. Leg straight, ma'am, leg straight. Breathe out. Okay. Okay. Yes. Lock. Elbow touch. Elbow touch. Breathe in. Breathe out. Okay. After 4 days के बाद आपको है. Breathe in. Breathe out. Breathe out. Elbow touch. Elbow touch करिए बस.
एल्बो वहीं रखना है आपको, ठीक है? पैर वहीं रखने हैं आपको। मैं आपको पीछे लूंगा, आप पैर वहीं रखिए, पैर वहीं रखिए, पैर वहीं रखिए, पैर वहीं रखिए। ओके, कुछ बचा है? Think so, no. हाउ आर यू फीलिंग? I'm feeling very better. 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 This one is very nice. We'll more work on this area. Actually, this area will work. Because this area is more stiff. And how much do you think? How much sessions will I? It will, body will decide now. Gradually we'll do. We'll not do continuously. Gradually. नजरअंदाज किया। सर उस समय 17 की अपने अस्पताल में कहीं फर्क नहीं पड़ा। जी। कहाँ से आए हैं आप? जिंदा दीजिए, छत्तीसगढ़ बॉर्डर। छत्तीसगढ़ बॉर्डर से। जी। एमपी और छत्तीसगढ़ का बॉर्डर है। जी। हाथ दोनों ऊपर लेके जाइए अपने। जैसे कि हम देख पा रहे हैं सर का स्पाइन ने नीचे से लेफ्ट साइड कर्व स्टार्ट कर दिया। ठीक है, ये सारा का सारा प्रेशर दोनों तरफ जा रहा है। यहाँ से पूरा वर्टिब्रा शिफ्ट हो गया है और ये काइफोटिक कर्व बढ़ गया है। दर्द आपको है सर। इस पूरी जगह में दर्द आता है? हाँ, वो हड्डी की अगल बगल सबसे ज्यादा। सांस लेने में कोई तकलीफ होती है? नहीं। सांस लेने में कोई तकलीफ नहीं। नहीं। ठीक है, सबसे पहले हम आपका असेसमेंट करेंगे इस पे और उसके बाद आपको अलाइन करेंगे। छोड़ दीजिए शरीर को। जी। गर्दन को दाईं तरफ घुमाइए। दाईं तरफ, हाँ दाईं तरफ। गर्दन को बाईं तरफ घुमाइए। लेफ्ट साइड सर्वाइकल सिंड्रोम। देख पा रहे हैं पैर छोटा बड़ा हो रहा है। थोड़ी सी पोषण की भी कमी रही है, खाने पीने की, वो आपने ध्यान नहीं रखा, उसकी वजह से भी रीढ़ की हड्डी कमजोर होके ये पूरी शिफ्ट हो गई। यहाँ हम देख पा रहे हैं दिस इज L4 L5 L5 S1 लंबोसेक्रल फ्यूजन के ऊपर इनको कंप्रेशन आ रहा है। पैर में दर्द जाता है इसमें? पैर में तो वो हल्का ही रहता है सर, यहीं रुक जाता है। इस जगह जाके काफी बढ़ जाता है। जी। ठीक है, वो उतर ही जाता है सर, यहाँ सबसे यहाँ सबसे ज्यादा यहाँ से देखिए इतने ऊपर तक का दर्द इतने। हाँ जी, ये भी खींच लेता है जी, ये खींच लेता है। ठीक जी बिल्कुल वही है सर। ठीक है, हाँ वही है हाँ। ये दर्द है थोड़ा सा। तो अभी काम नहीं किया इसकी वजह से थोड़ा छीने दे रहा है। जी, तो गर्दन को एक तरफ घुमा लीजिए। सर टूटा सर। बस पूरा लंबा सांस छोड़िए। पूरा लंबा सांस लीजिए, धीरे धीरे गहरा और लंबा सांस लेना है। फिर सांस को वापस धीरे धीरे लाना है। धीरे लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, ढीला छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, पूरा लंबा सांस अंदर खींचिए। अब धीरे धीरे लाइए, हाँ ऐसा धीरे धीरे लाइए। छोड़िए, शरीर को ढीला रखिए, सांस लीजिए, छोड़िए। पानी आज से इतना बढ़ा दीजिए। जी छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। बिल्कुल बॉडी को हल्का ढीला छोड़ देंगे, बिल्कुल आराम से ढीला छोड़िए शरीर, टाइट नहीं करना है। ठीक है, सांस लीजिए, छोड़िए, पूरा लंबा सांस छोड़िए, लेटिए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए।
हाँ सर वही दर्द सर। वही है सर। पानी कम पीते हैं आप? जी पानी थोड़ा पीना बढ़ाइए। जी मांसपेशियों में बहुत आपके सूखापन है। जी। ढीला छोड़िए शरीर को। जी ठंडा वंडा सांस लीजिए, छोड़िए। हल्का टूटा पूरा शरीर तो थोड़ा सा। हल्का लग रहा है? ये तो ऐसा ही हो रहा था सर, बिल्कुल यहाँ से लेके ये कुछ खींच रहा है। अभी ढीला लगेगा आपको। नीचे मेरे हाथ के ऊपर लेके आइए, आपके दोनों हाथ मेरे हाथ के ऊपर। हाँ, कस लीजिए, कोहनी को आगे कसिए, ऊपर देखिए, ऊपर देखिए। ढीला छोड़ दीजिए शरीर को, बिल्कुल कोहनी नीचे लाइए, कोहनी को नीचे, थोड़ा नीचे, बस शरीर ढीला छोड़िए। ऊपर देखिए, सांस लीजिए, छोड़िए शरीर ढीला। हम छत्तीसगढ़ बॉर्डर से आया हूँ ये दर्द के कारण। तो कल जो है बहुत सारे दर्द रहे, आज साहब ने मेरे को इलाज किया है और हल्का हो गया। अभी कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। हमारे यहाँ का कैसे पता लगा? यूट्यूब से पता चला है, हमने सर का वीडियो देखे थे और मालूम पड़ा कि नहीं अच्छा इलाज हो रहा है यहाँ। इसके हमने कांटेक्ट किए, उसके बाद फिर सर बोले कि आ जाओ, हमने कल आ गए। पहले से ठीक है अभी? हाँ ठीक, पहले से ठीक। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें।